वेलकम टू माय चैनल। माय चैनल नेम इज लर्न एंड फन विद कनू। तो आज मैं ये पर्स खरीद के लाई थी और ये मुझे बहुत ब्यूटीफुल लगा। इसमें ग्लिटर्स वाले स्टार हैं और आउल वाला है। ये मैग्नेट है, ये देखिए लगाने का। ये मैग्नेट है, देखिए इसे यहाँ पे लगाती हूँ, चिपक रही है ना, ये यहाँ पे लगाती हूँ। और गाइस ये सिंगल भी बन सकता है बिना इसका, तो यहाँ से निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए ये बन गया ऐसे हाथ में पकड़ के। और ये है ऐसे बना देती हूँ मैं, ऐसे वायर वाला, मतलब टांगने वाला पर्स। ये रेडी। और इसमें 3 पॉकेट हैं, देखिए 1 2 और ये 3। तो इसमें मैं ये सामान रखूंगी, आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये सामान। अब इसे चलो रखते हैं। तो पहली वाली में आएंगे नकली नोट है। ये नकली नोट है, मैं आपको दिखा सकती हूँ। ये देखिए चिल्ड्रन बैंक ऑफ इंडिया सब में लिखा है, मनोरंजन बैंक ऑफ, मतलब। तो पहले इधर वाले में हम रखेंगे ये नोट नकली वाले, और अब इस वाले में हम रखेंगे ये DIY की डायरी मैंने बनाई थी। अगर आपको भी सीखनी है तो कमेंट में बता देना। वैसे भी हमारे बच्चों के कमेंट तो बंद है, तो जिसको सीखनी है वो लाइक कर दे, ठीक है। और इसमें मैंने ये रख दी है बीच वाली में, और इसके साथ में रखूंगी स्केच पेन, ज़रूरत में आता है लिखने के लिए। ये रखूंगी झाड़ू, कहीं कुछ दिख जाए पड़ा हुआ तो झाड़ू से उठाती हूँ मैं। कांच का जो हाथ में लगा सकते हैं बच्चों के लिए, वो है तो रखना पड़ेगा। और ये है, एक सेकेंड, मैंने इसका दूसरा टूथपेस्ट का डाल दिया, इसमें तो नहीं लग दिया मैंने जल्दी से। चलो छोड़ो, एक तो है। तो मैं इसमें ये टूथ ब्रश और मतलब ये टूथ ब्रश और एक पेस्ट है। और ये देखिए, मतलब नहीं, ये देखिए मैंने ये लॉक वाली डायरी भी बनाई थी। ये मेरी दोस्त के लिए मैंने बनाई थी, लेकिन उसने लेने से ही मना कर दिया। इसे भी रख देती हूँ। और अब ये मेकअप एक्सेसरीज, अरे ये पड़ा है इसका दूसरा ब्रश। ये मैं टूथब्रश को इधर रख देती हूँ। अरे मैंने क्या रख दिया। और अब ये रखती हूँ मेकअप एक्सेसरीज। देखिए मेकअप एक्सेसरीज है, इधर रखूंगी इसे लास्ट पॉकेट में। और ये देखिए ये मेकअप किट है, ठीक है। अरे निकल गया सब सामान, ये रख दे।
गिटार और ये छड़ी है, इसे भी मैं रख देती हूँ लास्ट पॉकेट में। और ये एक वो है डेकोरेशन वो, इसकी रखने की जगह थोड़ी है, रख देती हूँ। और मेरा पर्स फूल गया है। मैं आपको भी अपनी छोटी बहन नहीं दिखा सकती हूँ, थोड़े दिनों के बाद दिखाऊंगी। थोड़े दिनों के बाद दिखाऊंगी आपको अपनी छोटी बहन। तब तक के लिए बाय। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।